सब्सक्राइब करंतु ओडिया यूट्यूब चैनल ई फार्मिंग ओडिशा को एवं पाखरे थिबा बेल आइकन को प्रेस करंतु लेटेस्ट अपडेट वीडियो सबुटु प्रथमे देखिबा पाई। नमस्कार दर्शक बंधु, मु प्रशांत आपण माननकु पुणी थरे स्वागत करुची ओडिशार नंबर 1 फार्मिंग चैनल ई फार्मिंग ओडिशा को। दर्शक बंधु, पोल्ट्री फार्म रो हमर ए सीरीज रे आपण माने प्रथम दिन रु आरंभ करी सप्तम दिन पर्यंत रो वीडियो देखि सारिचंती। जदि आपण एपर्यंत से वीडियो गुड़िक देखी ना ताले तार लिंक मु आपनकु डिस्क्रिप्शन में देई देइची, आपण जाई देखि परिबे। एबे चलंतु गोविंद बाबूंठू जानिबा अष्टम दिन रे कोन कोन सब काम रहिछि कुकुडा फार्म रे। तेबे दर्शक बंधु आ डेरी न करी सीधा चलंतु जिबा टॉपिक उपरकू। आज हूँ अष्टम दिन, जो षष्ठ दिन रे आमे कुकुड़ा मान को जो वैक्सीन करथिले से वैक्सीन जो गुड़ाक कौटी गोटे ड्रप दुई ड्रप जदि अधिका पड़ जाइए सेमानकर जो प्रॉब्लम हुए से प्रॉब्लम ये देखो केमती आमर कुकुड़ा मान के छोटा हो जाइए, कौ गुड़ा टिके तांकर ग्रोथ कमी जाइए, सेगुड़ा टिके आपण ये करंतु। आउ जेतिकी आपण छोट चिया थिबे सेमान को जो सेपरेशन कराई से गुड़िक अलग जगह रखिकी तांको स्पेशल टिके ट्रीटमेंट करवा दरकार। ता द्वारा कौन हम ना सेमाने तांकर ग्रोथ मध्य अन्य मान संगे ग्रोथ ठीक भाव में हो पार। आउ गोटे जिनस मन रखिए जिते देखिए जो चिया गुड़िक आपणकर ग्रोथ न होबा रकम कि जे आउ किसी प्रॉब्लम थिबो ताले सेगुड़ी को पूरा मारी दवा दरकार। सेगुड़ी को रखिबा द्वारा कौन हम से खाद्य खाइबे किंतु तांकर प्रॉपर ग्रोथ होबनी, तेणु सेमान को मारिकी बाहर दवा दरकार। आउ अष्टम दिन कौन करेंगे ना आपण स्पेस देवे, जिते देखिए कुकुड़ा चिया जी अच्छा से अनुजाई स्पेस देवे। प्लस हूँ जे ऑटो ड्रिंकर लगेबे, कहीं मैनुअल ड्रिंकर आपनकर जो लगी जे मैनुअल जो ड्रिंकर लगी से मैनुअल ड्रिंकर रे आपण पानी दे आपनकर बहुत लेबर खर्च होबो, तेणु ऑटो ड्रिंकर लगेदेले कौन हम ना ऑटो ड्रिंकर रे से ऑटोमेटिक पानी आसो, जी कुकुड़ा चिया पानी पीबे से केवल आपनकर पानी से ही से बाहर। तेणु ऑटो ड्रिंकर लगेदेले आपनकर बहुत सुविधा हम, तेणु ऑटो ड्रिंकर लगेदेवा दरकार। तापर कौन करेंगे ना जे अष्टम दिन रे आपन चेष्टा करेंगे जे जो ऑटो फीडर थी से फीडर को चेंज करने को चेष्टा करेंगे, कहीं कुकुड़ार जदि ग्रोथ हाइट हो जाइथिबो ताले तांको खाइबापई सुविधा हम। आउ गोटे जिनस देखिए सबु बेले कुकुड़ा माने जेमती बसिकी न खाइबे, कुकुड़ा माने जेमती बसिकी न खाइबे सेटा गोटे होची बड़ जिनस। कहीं ना जिते सब बेले देखिए देखो आपड़ एटी जमी कुकुड़ा मान बेक जी पर्यंत अच्छी खाद्य जगह से पर्यंत हाइट करवा दरकार। यही तार जो मुंडटा तार बेकटा बेक हाइट पर्यंत सेटा रहिबा दरकार। ता द्वारा कौन हम से बसिकी खाइबेनी, सब ठिया होगी खाइबे। आदि बसिकी खाई कौन हम ना से लास्ट रे चली पारिबेनी, चली न पारले से तांकर ग्रोथ मध्य होबनी आ जल्दी रोगाक्रांत होगी जल्दी मरबे। कुकुड़ा जो लिटरटा घाटिकी एमोनियाटा निहाती रिलीज करवा दरकार। प्लस होची आपनकर ता संगे जे मेडिसिन स्प्रे करवा दरकार। मेडिसिन स्प्रे कले कौन हम ना तार जो एमोनिया गैसटा अधिक आउ लिटर रे हेबोनी। प्लस कौन हम ना माछी हेबेनी। तृतीय हूँ कौन ना फंगल इन्फेक्शन हेबो नहीं। यही तीनटा पाई आपनकर तार हिसाब अनुजाई प्रत्येक दिन स्प्रे करवा कथा, किंतु आपण जदि दिने छड़ा दिने मध्य ताकू स्प्रे करि पारंती। दिने छड़ा किंबा 2 दिन छड़ा तार लिटर रो परिस्थिति नहीं कि आपण ताकू स्प्रे करिवे। दर्शक बंधु, आमे आशा करूछु आज भिडियोटी रु आपण किछि जिंस शिखिथिबे। जदि आपको भिडियोटी भल लगी ताले भिडियोटी को लाइक करंतु एवं सांग मानक सहित शेयर करंतु। आपणकर जदि किछि प्रश्न थाए ताले हमकु कमेंट बॉक्स रे लिखंतु, नहेले हमकु फेसबुक पेज रे मेसेज करंतु। आपण मानकर प्रश्न पाई साला परे हम एक स्पेशल वीडियो द्वारा से सब प्रश्नर उत्तर देवा पई चेष्टा करिवु।
तेबे दर्शक बंधु आपण जदि एपर्यंत आमर चैनल को सब्सक्राइब करना ताले सब्सक्राइब करनियंतु एवं पाखरे थिबा बेल आइकन को प्रेस करंतु जहाँ फल आम अपलोड करुवा समस्त वीडियो आपण सर्वप्रथमे देखिपारे। दर्शक बंधु आज तो समय हो जाए पुणी देखा आउ एक सुंदर वीडियो सहित सेतेबेले जाए रहूची। नमस्कार, जय जगन्नाथ।